मौसम परिवर्तन के साथ ही विभिन्न प्रकार की बीमारियों से तेजी से लोग ग्रसित हो रहे हैं। ऐसे में जिला चिकित्सालय में मरीजों की संख्या में इजाफा हो गया है। सर्दी जुकाम, खांसी बुखार, गले में खराश आदि की समस्याओं के मरीजों का इलाज जिला चिकित्सालय में डॉक्टरों द्वारा किया जा रहा है। वहीं स्वास्थ्य विभाग द्वारा मरीजों में निःशुल्क दवाओं का वितरण भी किया जा रहा है। नहीं वो जाएगा उधर द्वार में चल जाएगी, द्वार में चल जाएगी। इस संबंध में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए सीएमओ डॉक्टर आशुतोष कुमार दुबे ने बताया। देखिए, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि शरद ऋतु अब जा रही है और ग्रीष्म ऋतु आ रही है और बसंत का उत्सव हम लोग होली का त्यौहार मना चुके हैं। इस दौरान तीनों तरह की बीमारियां होती हैं। शरद ऋतु के जाने के समय में हम लोग लापरवाह हो जाते हैं, सुबह शाम कपड़े पहनने में लापरवाही बरतते हैं, इसलिए हमें जुखाम, बुखार, खांसी, गले में खराश, इस तरह की URTI, LRTI की समस्या होती है। बसंत ऋतु का त्यौहार मनाने में हम लोग जो है अपने खान पान पर नियंत्रण नहीं रख पाते हैं, विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों का सेवन करते हैं। इसकी वजह से हम लोगों को गैस्ट्रोएंटेराइटिस हो जाती है और साथ ही साथ रंगोत्सव के दौरान जो है विभिन्न प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता है, तमाम तरह की स्किन की डिजीजेज हो जाती हैं और आई की प्रॉब्लम हो जाती है, उसके मरीज आ रहे हैं। और इसी के साथ साथ ग्रीष्म ऋतु का भी आगमन शुरू हो गया है। लोग कुछ गर्मी का एहसास हो गया है, जो लोग पानी नहीं पीते हैं, जो नहीं करते हैं, उनमें भी फूड पॉइजनिंग, गैस्ट्रोएंटेराइटिस एंड डिहाइड्रेशन की कंप्लेंट्स आना शुरू हो गए हैं। इसी के मरीज जिला चिकित्सालय में पर्याप्त मात्रा में आ रहे हैं। जिला चिकित्सालय में इससे आवश्यक औषधियाँ समस्त उपलब्ध करा दी गई हैं। वहाँ के SIC को आवश्यक औषधियों को बंटवाने और इकट्ठा करने का और इसका करने का निर्देश जारी किया गया है। किसी भी मरीज को कोई असुविधा ना हो, इसके लिए चिकित्सकों को निर्देशित किया गया है कि सुबह, दोपहर, शाम तीनों वक्त वो वार्ड का राउंड लें, भर्ती मरीजों को उपचार करें। और होली के दौरान जो भी मरीज आए थे वो मरीज काफ़ी सभी लोग स्वस्थ हैं जो चिकित्सालय में भर्ती हैं। अगर होली के दौरान चिकित्सालय में भर्ती मरीजों की संख्या की बात करते हैं तो करीब मारपीट, छोटे मोटे MLC मेडिको लीगल के केसेस लगभग 50 आए थे और करीब 30 मरीजों को हम लोगों ने उच्च संस्थान में रेफ़र किया था और करीब 30 से 35 मरीजों को भर्ती किया गया था और इसी तरह से करीब 50 से 60 मरीज आए थे जिनको OPD से उपचारित किया गया। सभी मरीज स्वस्थ हैं, सब सारी व्यवस्थाएं ठीक हैं। संभवतः एक